नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने इस चैनल में। दोस्तों आज चर्चा करने वाले हैं कफ। जी हाँ, खांसी। होम्योपैथी में कफ में कम से कम कुछ नहीं तो 20 to 25 मेडिसिन हैं जिनके इंडिकेशन को समझ के फिर उनमें डिफरेंशिएट करके हमें प्रिस्क्राइब करना होता है। तो जब बात आती है खांसी की तो बहुत ही मुश्किल प्रिस्क्रिप्शन हो पाता है। और दोस्तों अगर आपको एक ऐसा फॉर्मूला मदर टिंचर्स का मिल जाए जिनमें लगभग 90% सक्सेस रेट हो तो दैट इज इनफ। और हमें ऐसी ही कोशिश करनी चाहिए जिससे हमें फायदा ज्यादा हो और पजल कम हो, कंफ्यूजन कम हो। तो आज हम चर्चा करने वाले हैं कफ में कौन से ऐसे मदर टिंचर हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं और ये फॉर्मूला आपको 10 में से 9 पेशेंट पे रिलीफ देगा ही देगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं डॉक्टर दिग्विजय चौहान आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस चैनल में। दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें जिससे कि जब भी नया वीडियो आए आपको नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाए। तो दोस्तों कफ कई वैरायटी की होती है। एक तो एक्यूट अटैक आता है जब आपको सर्दी खांसी या जुकाम होता है तो उसके साथ आपको गले में खिचकिच के साथ खांसी आती है। एक दूसरा, कई लोगों को ब्रोंकाइटिस, एक्यूट ब्रोंकाइटिस या क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस अर्थात आपकी जो ब्रोंकोवेस्कुलर मार्किंग होती है, अगर आप अपने फेफड़ों में जाते हैं वहां की जो नलिकाएं होती हैं उनमें सूजन सी आ जाती है। कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम एक्यूट हुई होती है कुछ दिनों के अंदर और कुछ लोगों को काफी प्रॉब्लम, ये पुरानी प्रॉब्लम होती है। और कुछ लोग अस्थमेटिक्स भी होते हैं जिनको बीच बीच में अस्थमा के दौरे आते हैं और उन्हें खांसी काफी ज्यादा होने लगती है। स्पेशली रात में जो अटैक आता है तो पेशेंट अस्थमेटिक एकदम सांस नहीं ले पाता और डिस्निया का शिकार होता है और वो बाहर की तरफ जाता है और पंप या इस तरह की कई सारी चीजें वो लेने की कोशिश करता है जिससे उसे आराम हो। तो आज हम चर्चा करेंगे कि खांसी चाहे किस भी प्रकार की हो, चाहे वो एक्यूट सर्दी खांसी के साथ हुई हो या हमें ब्रोंकाइटिस या एज्मा किसी भी तरह की समस्या हो, अगर हम इस दवा को लेंगे, इस कॉम्बिनेशन को लेंगे तो हमें रिलीफ मिलेगा ही मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर 3 मेडिसिन मैं मेंशन करूंगा। जस्टिशिया आधा तोड़ा मदर और सेकंड है हमारी आर्सेनिक एल्बम मदर। जी हाँ, आर्सेनिक यूजली हम पोटेंसी में इस्तेमाल करते हैं पर आर्सेनिक मदर अगर आप कफ में यूज करते हैं तो काफी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। नेक्स्ट है दोस्तों तीसरा मदर टिंचर ब्लाटा ओरिएंटालिस मदर। ये 3 मदर टिंचर आप एक वायल में मिक्स करके थोड़े से गुनगुने पानी में चाय की तरह सिप करके दिन में 4 बार, जितनी सीवियरिटी है उस अनुसार आपको लेना। अगर आपको काफी ज्यादा खांसी आ रही तो दिन में 4 बार, सुबह, दोपहर, शाम और रात, या हर 4-4 घंटे के डिफरेंस पे आप गर्म पानी में 10 ड्रॉप्स मिक्स करके इन तीनों मदर टिंचर्स का आप पी सकते हैं। आपको 2 दिन 48 आवर्स में काफी ज्यादा फायदा निकल के आ जाएगा, कफ चाहे जो भी हो। दोस्तों ये 3 जो मेडिसिन मैंने बताया इनके अलग अलग थोड़े स्पेशल इंडिकेशन है पर आपको तीनों को मदर टिंचर को एक वायल में ही मिक्स करना है और सुबह दोपहर शाम या सुबह दोपहर शाम और रात हर 4-4 घंटे पर सीवियरिटी के अनुसार कितनी ज्यादा दिक्कत है उस अनुसार आपको फ्रीक्वेंसी बढ़ा लेनी है। तो दोस्तों सबसे पहली चर्चा करेंगे जस्टिशिया। दोस्तों जस्टिशिया होम्योपैथी जगत में खांसी के लिए काफी ज्यादा फेमस मेडिसिन, यहाँ तक कि जस्टिशिया के अलग से सिरप भी बन के बिकते हैं। तो जस्टिशिया मदर टिंचर दोस्तों एक्यूट कफ, जब आपको सर्दी खांसी होती है, आपको थोड़ी सी सर्दी हुई खांसी भी आ रही है तो वहां पर जस्टिशिया का बहुत ही अच्छा रोल है। नेक्स्ट दोस्तों ब्लाटा ओरिएंटालिस। ब्लाटा भी दोस्तों अपने फील्ड में खांसी के क्षेत्र में स्पेशली जब एस्थमा की खांसी आती है, एज्मा की खांसी आती है तो वहां पर काफी ज्यादा आपको उपयोगी मिलती है, स्पेशली जब आपको चेस्ट में कंजेशन हो। नेक्स्ट दोस्तों आर्सेनिक एल्बम सफोकेटिव कफ के लिए, जब आप बहुत ज्यादा डिस्नी, आप सांस नहीं ले पा रहे हैं, आपको ओपन एरिया चाहिए और स्पेशली मिड नाइट में अगर आपको एग्रावेशन होता है सफोकेटिव कफ के साथ तो आर्सेनिक एल्बम बहुत ही स्पेशल इंडिकेशन है। इसीलिए जब ये 3 मदर टिंचर मिलते हैं तो आपकी एक्यूट प्रॉब्लम हो या क्रॉनिक प्रॉब्लम हो सकता है आपको सर्दी खांसी जुकाम के साथ खांसी आ रही हो या आपको पुराना ब्रोंकाइटिस या एज्मा की वजह से खांसी आ रही हो, ये तीनों जब मदर टिंचर मिल के आप लेते हैं तो आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट निकल के आता है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों छोटा सा फॉर्मूला आपके लिए काफी ज्यादा कारगर होगा। ये कॉम्बिनेशन यूज करके देखें, आपको 10 में से 9 केसेस में सफलता जरूर मिलेगी। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक शेयर करें और चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें। धन्यवाद दोस्तों।